हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ खुशबू और मेरे चैनल का नाम खुशबू मेकओवर्स है। आप लोगों को मैं मेकअप सिखा रही हूँ कि सेल्फ मेकअप कैसे करते हैं और प्लस पार्टी मेकअप कैसे करते हैं। अभी तो मैंने आपको बेसिक मेकअप सिखाया है, लेकिन बेसिक मेकअप के साथ आप लोगों को घरेलू टिप्स भी बताती जाऊँगी बीच-बीच में, जिससे आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आए। तो सबसे पहले मैं बता रही हूँ कि खाँसी होती है तो उसे कैसे ठीक करते हैं। जब भी खाँसी होती है तो ये मान के चलिए कि आपका कहीं न कहीं ये नेक पोर्शन ज़्यादा एक्सेस में ड्राई हो जाता है। तो ये ड्राइनेस को कैसे ख़त्म करेंगे, उसके लिए आप सबसे पहले ये फिगारो का ऑलिव ऑयल आता है, ये आप देख सकते हैं, ये बॉटल होती है और फिगारो लिखा हुआ है। तो ये फिगारो का ऑलिव ऑयल लेंगी और उसको आप किसी भी ऐसे बॉटल में डाल के रख लीजिए। आपने इसमें फिगारो का ऑलिव ऑयल डाल के रख लिया और इसके बाद आपने क्या करना है, जैसे आपने ऐसे बैठा लेना है या लेटा देना है और नोज को अपने थंब से ऐसे करना और उसमें 2 ड्रॉप आपने ऑलिव ऑयल डालना है इसमें और 2 ड्रॉप डालना है दूसरे वाले में। तो इसमें भी लेफ्ट साइड और राइट साइड बोथ साइड आपने 2-2 ड्रॉप डाल देना है। डालने के बाद आपने वन साइड से ऐसे करना है और बोलना है अच्छे से सांस खींचो, जैसे करो, यस। सेकंड फिर आपने ऐसे रखना है और फिर बोलना है खींचो, यस। ये 3-4 टाइम्स करना है। जैसे आप करोगे तो आप देखोगे ऑयल जो होगा आपके इधर आ जाएगा। इधर आने के बाद अगर ये आपने दिन में 3 बार करना है, 2 डेज भी आपने कर लिया, 3 डेज भी कर लिया तो आपकी खांसी खत्म हो जाएगी। तो आप इसको ज़रूर करिए। अगर आपके घर में किसी को भी खांसी होती है, 5 साल के बच्चे से लेके आप 80 साल के बंदे तक कर सकते हैं। बहुत छोटा बेबी है तो मत करिएगा, लेकिन 5 साल का बच्चा ठीक होता है, उसको आप कर सकते हैं। तो ये चीज़ ज़रूर करिएगा और फिर मेरे को ज़रूर बताइएगा कि इसका बेनिफिट आपको हुआ कि नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ तो मैं दूसरा भी उपाय आप लोगों को बताऊँगी। तो तब तक के लिए क्लोज़ करती हूँ। थैंक यू, गुड बाय, गुड नाइट।